ये आज हम बात करेंगे स्मार्ट वॉच के मैग्नेट चार्जिंग केबल की। तो वीडियो को आपने अंत तक देखना ताकि आपको मुकम्मल जो मालूमात है वो दी जा सके। मुकम्मल मालूमात का मतलब यही होता है कि आप तक वो बातें शेयर कर ली जाए जो आपको ना पता हो, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा जो होती है सेंसिटिव होती हैं और हमें इन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। मैग्नेट चार्जिंग केबल, केबल द चार्ज मैग्नेट और मैग्नेट इज़ लीड केबल। ये एक बेहतरीन चीज़ है। आप इसे इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं तो आज आपसे शेयर करेंगे। अगर आपने लेना हो स्मार्ट वॉच चार्जिंग केबल और चार्जिंग लीड साथ इसे चार्ज करने का हिस्सा ये यहाँ से ले सकते हैं। वीडियो को आपने एंड तक वॉच करना है, स्किप नहीं करना, क्योंकि जब आप स्किप करते हैं वीडियो को आपके पास जो मालूमात आपको देनी होती है वो मालूमात आपको हम नहीं दे पाते। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ स्मार्ट वॉच की, तो स्मार्ट वॉच बहुत ज़्यादा स्मार्ट वॉच के लिए ये चीज़ बहुत अच्छी है। स्मार्ट वॉच जो है वो बड़ी कमाल की है। स्मार्ट वॉच जो है वो बड़ी कमाल की। और आप i7, i4, स्मार्ट वॉच 4 जितनी भी चीज़ है तो ये चीज़ें तो मैग्नेट चार्जिंग केबल 1 मीटर है इसकी, और आप इस पर घड़ी को रख के चार्ज कर सकते हैं। ये नीचे वाला इसका जो तवा आपको नज़र आ रहा है छोटा सा गोल, इसके ऊपर जो है तो यहाँ पे 3 जो है वो नाइट है, वाटर प्रूफ है। और साथ इसके जो नीचे दो कनेक्टर, इसके नीचे 2 कनेक्टरों का आप इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं, तो आप इसे चार्ज कर सकते हैं। तो घड़ी इसके ऊपर आ जाती है, घड़ी की जो केबल है वो कनेक्ट हो जाती है आपके अडॉप्टर के साथ, तो अडॉप्टर चला जाता है सॉकेट के अंदर। जब ये सॉकेट के अंदर चीज़ चली जाती है तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो घड़ी है वो चार्ज होना शुरू हो जाती है। तो चार्ज होने का मतलब भी यही है कि आप उसे बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करें। तो मैग्नेट चार्जिंग केबल है 1 mm केबल रिचार्ज मैग्नेट। तो ये कोई भी स्मार्ट वॉच को है वो चार्ज कर सकता है, और चार्ज करने का मतलब भी यही है कि आपके पास वो चीज़ें अवेल है। तो आपने जो चीज़ें लेनी है तो ये चार्जिंग केबल जो है, ये चार्जिंग चीज़ ये आपके स्मार्ट वॉच के लिए है। तो बड़ी कमाल की चीज़ है, बेहतरीन। तो आपको ये चीज़ जो है वो बड़ी बेहतरीन मिल जाती है, तो आप ले सकते हैं ये। इसे किसी भी स्मार्ट वॉच में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कोई भी स्मार्ट वॉच को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर स्मार्ट वॉच आप इस्तेमाल कर लेते हैं तो आप कितने मिनट आती हैं? तो मैग्नेट चार्जिंग केबल है, ये आप ले सकते हैं। इसके ऊपर आप कोई भी स्मार्ट वॉच यूज़ कर सकते हैं इसे चार्ज करने के लिए। ये एक बड़ी अच्छी और कमाल की चीज़ है, और ऐसी कमाल की चीज़ जो है वो आपको बहुत कम मिलेगी। टैप टू गेट रेडी फॉर प्रेयर और मैग्नेट चार्जिंग केबल, ये साथ साथ मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि नमाज का टाइम भी है साथ साथ। तो मैग्नेट चार्जिंग केबल एक बेहतरीन चीज़ है, आप इसे अपनी वॉच के लिए इस्तेमाल करें। जितनी भी स्मार्ट वॉच आ रही हैं, एप्पल की आ रही हैं, स्मार्ट वॉच की तरफ से जितनी भी चीज़ें आ रही हैं वो तमाम चीज़ें जो हैं वो उसे चार्ज करने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। तो ये चीज़ें बड़ी मैटर कर रही होती हैं। जब आप इसे मैटर कर रहे होते हैं ऐसी चीज़ें, तो
ये चीज़ें आउटस्टैंडिंग है। तो वॉच है, मैग्नेट है, चार्जिंग केबल है, तो आप इसके ऊपर लगाएं, लगा के आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके ऊपर जो चीज़ है जो है वो बहुत बेहतर है। तो स्मार्ट चार्जिंग के लिए तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं घड़ी की बैक साइड पे, जो इसका मैग्नेट बना होता है, मैग्नेट के ऊपर आप घड़ी को रख दें तो दोनों कनेक्टर आपस में मिल जाते हैं, जिसकी वजह से जो आपकी घड़ी जो है स्मार्ट वॉच वो इस्तेमाल होना शुरू हो जाती है और चार्ज हो जाती है। जब चार्ज मुकम्मल हो जाता है तो फिर आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि जो इस तरह की घड़ी होती है जिनके अंदर चीज़ें होती हैं, आप कॉल सुन सकते हैं, साउंड डल सकती है, ब्लूटूथ हो सकती है, चार्जिंग टाइम बता देती है, तो ये चीज़ें जो हैं वो बेहतरीन होती हैं। तो बेहतरीन होने की वजह से इनकी वैल्यू जो है वो ज़्यादा होती है। तो वॉच मैग्नेट चार्जिंग केबल 1 मीटर, ठीक है, ये आप देख सकते हैं मैग्नेट, आउटस्टैंडिंग चीज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ। वॉच मैग्नेट चार्जिंग केबल 1 मीटर। तो वीडियो को आपने अंत तक वॉच करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो ला सकूं और मेरी हौसला अफजाई होती रहे। क्योंकि जब हम ऐसा काम कर लेते हैं तो हमारे लिए वो चीज़ बहुत बेहतर हो जाती है और हमारा जो घड़ी स्मार्ट वॉच है वो ठीक रहती है। तो ऐसी स्मार्ट वॉच बेहतर करने के लिए जो बेहतरीन होती है वो मैंने आपको बताई। तो अगर आपने ऐसी कोई भी चीज़ लेनी हो तो रब्ता कर सकते हैं अली मोबाइल पे, ऑनलाइन भी ऐसे। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह।